नमस्ते फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल जिसका नाम है कुक विद गीता खत्री। आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पर। आज आप सबसे मैं एक रिक्वेस्ट कर रही हूँ। कल है 22 मार्च, तो मोदी जी के द्वारा कहा गया है कि जनता कर्फ्यू लगाया जाए, तो बस उन सब में सहयोगी बने और अपने अपने घर से बाहर ना निकले। मैंने अपने वीडियोज़ में बहुत सारी अच्छी अच्छी डिशेज सिखाई है, तो आप उसे ट्राई कर सकते हैं, खा सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं और इसे एक पॉजिटिव वे में लें कि चलो आज हमें अच्छा टाइम मिला है अपनी फैमिली के साथ रहने के लिए। तो बस सुबह से शाम तक वही रहिए, पुरानी यादें ताज़ा कीजिए, पुराने एल्बम देखिए, मूवी देखिए, अंताक्षरी खेल लीजिए, कुछ भी कीजिए, पर प्लीज़ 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 आप सबसे रिक्वेस्ट है कि घर से बाहर ना निकलें। तो मैंने आज आपको सिखाऊंगी एक अच्छी सी डिश जिसका नाम है स्पिनच पोटैटो चीज़ ट्रायंगल, जो कि बहुत ही टेस्टी और बहुत यम्मी है। मेरे बच्चों को बहुत पसंद आई है, तो उसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो आप उसे जरूर बनाइएगा, खाइएगा, एंजॉय कीजिएगा। और वंस अगेन आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ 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 घर से बाहर ना निकले, ना निकले, ना निकले। जय हिंद, जय भारत। स्पिनच चीज़ पोटैटो ट्रायंगल बनाने के लिए मैं सबसे चाहिए बॉयल पोटैटो। ये मैंने 500 ग्राम पोटैटो ले लिए हैं बॉयल किए हुए। इससे करेंगे मैश। उसके साथ में क्या क्या चाहिए मैं आपको दिखा देती हूँ। इसके साथ में हमें चाहिए क्रश किया हुआ स्पिनच यानी पालक। पालक को मैंने इसमें क्रश किया है। पालक को मैंने पहले साफ़ किया, फिर वॉश किया, फिर इसको क्रश किया है। अगर मिक्सर जार में करेंगे तो संभाल के करना है हमें, उसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। साथ में चाहिए हमें सॉल्ट, चिली फ्लेक्स, मैदा, ब्रेड क्रम्स और बेकिंग पाउडर। इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैं इसे मैश कर देती हूँ। ये देखिए मैंने पोटैटो को मैश कर दिया है। इसमें मैं डालूंगी 5 to 6 स्पून ब्रेड क्रम्स। ब्रेड क्रम्स मैंने घर पे बनाए हुए हैं। साथ ही मैं ऐड करूंगी इसमें 1 स्पून चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा बेकिंग पाउडर, ये देखिए बिल्कुल थोड़ा सा 1/4 स्पून, नमक स्वाद अनुसार, देखिए नमक आ गया इसके अंदर। अब मैं इसके अंदर डाल दी हूँ पिज़्ज़ा सीजनिंग, जो मार्केट में ऐसे मिलता है, ओरेगानो, चिली फ्लेक्स, ये सब वो 1 स्पून टेबल स्पून यूज़ कर रही हूँ। अब मैं इसमें डालूंगी ये हमारा क्रश किया हुआ स्पिनच यानी पालक। अभी हमें बांधना है, इसका आटे जैसा करना है हमें, और नए इंग्रेडिएंट्स से हमारी चीज़ वो भी हमें चाहिएगी। तो बस इसका आटा बांध देते हैं और एकदम अच्छे से आटा बांधना चाहिए। आटा बांधने पर जरूरत के हिसाब से हम इसमें मैदा मिक्स कर देंगे। तो बांध देते हैं इसका आटा। ये देखिए हमने इसको आटे की तरह बांध दिया है। अगर हमारे पास टाइम हो तो इसे हम 1 घंटे के लिए फ्रिज में रख सकते हैं, अगर नहीं है तो चलो बना देते हैं फटाफट से। इसके लिए सबसे पहले लूँगी मैं चकला रोटी बेलने के लिए, और इसके 2 बड़ी साइज के लोहे कर दूंगी। इस तरह से मैं इसके 2 बड़े बड़े लोहे कर दूंगी। इसे 4 बनेंगे हमारे। मैं चकले पे लगा दूंगी थोड़ा सा मैदा, और ये देखिए इसे हम ऐसे इसकी एक बड़ी सी थिक रोटी बेल देंगे। इस तरह से हम एक रोटी बेल देंगे। ये देखिए मैंने एक रोटी बेल दी है और एक ये रोटी, 2 रोटी बेल दी है। अब इसके अंदर हम काम करेंगे। ये देखिए ये चीज़ है, चीज़ की मैंने पतली पतली स्लाइसेस कर दी। इसको मैं ऐसे रख दूंगी। इस तरह से मैं रख दूंगी इसके ऊपर चीज़। इसके ऊपर रख दूंगी मैं दूसरी हमारी रोटी, ऐसे अच्छे से पैक कर दूंगी।
इसे कर दूंगी मैं कट। ये देखिए इस तरह से मैं कट कर दूंगी, इसको किनारे में अच्छे से चिपका दूंगी ताकि ये अलग ना हो जाए। और गैस को कर देंगे ऑन। हम एक पैन में ऑयल गरम कर देंगे और इसे मीडियम आंच पर ऑयल में फ्राई करेंगे। अगर आप स्टोर करना चाहें तो इस स्टेज पे इसको एक एयरटाइट डब्बे में भरकर फ्रिज में रख सकते हैं, तो 4 से 5 दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो ऐसे बना के रख दे और जब खाने की इच्छा हो तब फ्राई करके खाएं। देखिए मेरा तेल गर्म हो रहा है और मैं इसका वेट कर रही हूँ। तेल गर्म होने पे इसे डीप फ्राई कर दूंगी। ये देखिए मेरा तेल गर्म हो चुका है, इसमें मैं डाल दूंगी बिल्कुल हल्के हाथ से। 2 डालूंगी, एक साथ बहुत ज़्यादा नहीं डालूंगी, जितना आराम से हैंडल हो सके। बिल्कुल गैस को स्लो कर दूंगी एक बार ताकि अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। फिर इसे मैं पलटूंगी। ये देखिए फ्राई हो रहा है बिल्कुल हल्के हाथ से घुमा दूंगी। ये देखिए और इसे क्रिस्पी होने तक फ्राई करूंगी। ये देखिए फ्रेंड्स ऐसे डार्क कलर के अच्छे क्रिस्पी होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। इसे बीच में से कट किया, देखिए चीज़ है जो मेल्ट हो चुकी है और बहुत ही टेस्टी है। आप चाहें तो मोज़रेला चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं, बट मोज़रेला चीज़ जो है वो मुझे ऐसा लगता है कि डाइजेशन सिस्टम के लिए थोड़ा गड़बड़ रहती है, इसलिए मैं प्रोसेस यूज़ कर रही हूँ। प्रोसेस चीज़ जो है वो ठंडी होने के बाद भी अच्छी लगती है। मोज़रेला चीज़ जो वो ठंडी होने में बहुत ही प्लास्टिक जैसी फीलिंग आती है, तो मज़ा नहीं आएगा। इसीलिए मैंने इसमें अमूल की जो आती है रेगुलर चीज़ वही यूज़ की है। तो बस इसे गार्निश कर देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स तैयार है हमारे पोटैटो चीज़ स्पिनिच ट्रायंगल, जिसको मैंने कट किया है बीच में से। बहुत ही सुंदर लग रहा है, बहुत ही टेस्टी भी है। मेरे बच्चों को तो बहुत ही अच्छा लगा है। आई एम श्योर आपको भी अच्छा लगेगा। तो बस खाइए, एंजॉय कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड फ्रेंड्स में शेयर कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि मैं रोज़ नई डिशेस आपके लिए ला सकूँ। थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ में। बाय।